Hello everyone, welcome back to Ansarkari. In today's newspaper session, you'll be taking up the important articles from the newspaper of 2nd October 2024. So the important topics will be regarding the Waqf Bill 2024. Further, we'll be discussing about the effects of schemes that are oriented towards women empowerment. We will also discuss regarding the presence of the animal fat in the laddus that created a controversy in the southern Indian state of Andhra Pradesh. Further, we will discuss about the preparation for the next pandemic that refers to the new Public Health Emergency Management Act, which is very crucial so as to prevent the loss of lives and the disbalance that is created in the society. Further, we can also shift our focus to the various aspects of Middle East. And in terms of GS3, we can also discuss regarding adaptation finance and also joblessness. What are the key areas that surround the term of joblessness? So starting with the first article, situation along China border stable but not normal, trust biggest casualty. So this is said by the Army Chief General Upendra Dwivedi. So here with China, you have to compete, cooperate, coexist, confront and contest. So these are the five C's. So, if with every country, as it is very clear that we need to have a different approach with regard to their importance, their previous trends and relations with India, etc. When we talk about the treaties and agreements between India and China, the 1954 में Panchsheel Agreement for the peaceful coexistence, further 1960 में boundary talks हुए थे, 1993 में we had the agreement on the maintenance of peace and tranquility around the line of actual control after the 1962 war. Fir 1996 mein confidence building measures agreement that took place. 2005 mein we had the protocol for implementation of the confidence building measures. Fir 13 mein we had the border defense cooperation agreement and 2020 mein we had the disengagement agreements. So पहले disengagement होता है and then we have de-escalation after the 2020 Galwan Valley clashes. So these are the important acts and important treaties and agreements that we can remember with regard to India and China. Further, counter में India क्या-क्या steps ले रहा है against China or perhaps for its defense measures. So again, creating terrain specific technology by using the state of the art. Further, we discuss about the vibrant villages program. ये जो हम बात करते हैं border villages की. तो with the help of hub and spoke model in the border areas, so they can help in preventing the control or encroachment of China over the Indian territories. Next, we have will protect convicts too from punitive demolitions. The Supreme Court on Tuesday they promised to protect even convicted criminals from the state-sponsored punitive demolition of their legal private property. तो यहाँ जब हम बात करते हैं डिमोलिशंस की, तो दे आर यूज्ड बाय द गवर्नमेंट अथॉरिटीज टू पनिश इंडिविजुअल्स. तो लीगल जो इसका बेसिस है दैट इज क्वेश्चन, क्योंकि ये आर्बिट्रेरी है और ये एक्स्ट्रा जुडिशियल पनिशमेंट है. इफ टू मेंशन द की टर्म, अ करंटली कॉन्ट्रोवर्सी ये हो रही है कि जो बेसिक ह्यूमन राइट है कि इंडिविजुअल को ऑफ प्रॉपर्टी दैट इज नॉट बीइंग केटर टू. एंड यहाँ पे रिसेंट इंस्टेंसेस में क्यों ये इतना ज्यादा इंक्रीज हो रहा है व्हेन वी टॉक अबाउट द कंसेप्ट्स लाइक बुलडोजर राज एटसेट्रा एज वेल,
देयर द कंसर्न इज कि जो ये हो रहा है दैट इज मेजरली अटैकिंग द माइनॉरिटीज, फॉर एग्जाम्पल द माइनॉरिटी कम्युनिटीज लाइक मुस्लिम्स फॉर दैट मैटर इन उत्तर प्रदेश, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल में इट इज मेंशन. तो हेयर अगेन जो जुडिशियल इंटरवेंशन आर रिक्वायर्ड. कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की अगर हम बात करते हैं तो राइट टू प्रॉपर्टी, ऑल्दो इट इज नाउ नॉट अ फंडामेंटल राइट, स्टिल द इंडिविजुअल शुड नॉट बी डिप्राइव्ड ऑफ देयर प्रॉपर्टी एक्सेप्ट बाय द अथॉरिटी ऑफ लॉ. तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी व पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी, सो द बोथ हैव द बोथ डे सेम बर्थ डे 2 अक्टूबर 2024. तो महात्मा गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री जी का संपूर्ण जीवन केवल भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व के लिए प्रेरणा का एक अनंत स्रोत है. उनकी सादगी समर्पण तो अगेन सिंप्लिसिटी एंड डेडिकेशन और सेवा सर्विस की भावना ने हमें नैतिकता और कर्तव्य निष्ठा की सच्ची परिभाषा दी है. तो स्वच्छता ही सेवा है, ये भी वी कैन मेंशन. यह विचार हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के स्वच्छ भारत अभियान का आधार है. तो मेजर वैल्यूज फ्रॉम गांधी जी, ये यहाँ से हम कैन पिकअप दिस कीवर्ड्स. एंड अगर हम बात करते हैं तो लेजिस्लेचर में भी तो जो लोकल गवर्नमेंट है उसका आइडिया भी वो स्ट्रॉन्गली सपोर्टेड बाय महात्मा गांधी जी. नेक्स्ट, अ सेलरेडीज बास्केट्स यूज फॉर द बटुकम्मा फेस्टिवल. तो ये तेलंगाना में फेस्टिवल है. एंड वुमेन टेक पार्ट इन द सेलिब्रेशन बाय कैरिंग बास्केट्स ऑफ फ्लावर्स. नेक्स्ट, द वक्फ बिल 2024 इज वन दैट नीड्स रिव्यू. तो वक्फ एक्ट की बात करते हैं तो 1995 की फीचर जिसमें क्या क्या है, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ स्टेट वक्फ बोर्ड्स, फिर वक्फ सेंट्रल वक्फ काउंसिल, फिर वी हैव द सर्वे ऑफ द वक्फ प्रॉपर्टीज और रजिस्ट्रेशन होता है और इनका प्रोटेक्शन और डेवलपमेंट भी होता है. अब जो अमेंडमेंट्स हुई थी देवर इन 2013 टू इनहांस द अकाउंटेबिलिटी एंड एनक्रोचमेंट के ऊपर पेनल्टीज लगाने के लिए ओवर दी अनऑथोराइज ऑक्यूपेंट्स, उनके एविक्शन के लिए भी. तो 2013-14 में इट हैपेंड. करंट अगर हम चैलेंजेस की बात करते हैं, क्या व्हाट आर द एग्जिस्टिंग चैलेंजेस इन द वर्क प्रॉपर्टी मैनेजमेंट, तो एज आई जस्ट नो मेंशन एनक्रोचमेंट ही बिगेस्ट प्रॉब्लम है. फर्दर करप्शन और मिसमैनेजमेंट और लैक ऑफ प्रॉपर रिकॉर्ड इन द जुडिशियल डीलेस. तो रिफॉर्म्स एंड प्रपोजल्स दे आर रिक्वायर्ड हियर. और रिसेंट इनिशिएटिव्स की बात करते हैं तो वामसी विच इज वर्क मैनेजमेंट सिस्टम ऑफ इंडिया, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स ने लॉन्च किया था. एंड वी ऑल्सो हैव द नेशनल वर्क डेवलपमेंट कॉरपोरेशन नवार्को. तो इम्पोर्टेंट क्यों हो जाता है वर्क, तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है जो राइट टू प्रॉपर्टी आर्टिकल 300A, फिर फर्दर सोशल जस्टिस एंड गवर्नेंस इश्यूज, लीगल फ्रेमवर्क और अमेंडमेंट्स, रोल ऑफ जुडिशियरी. तो दीज आर ऑल द की टर्म्स हियर. अब जो प्रपोज लेजिस्लेशन है कि इनमें बिल में क्या क्या न्यू सजेशंस आर बीइंग क्रिएटेड, तो वी टॉक अबाउट द सेंट्रल वक्फ काउंसिल. तो इसमें अगेन द बेटर रिप्रेजेंटेशन ऑफ माइनॉरिटीज लाइक अदर रिलीजन से भी एंड विद इन मुस्लिम्स वुमेन का पार्टिसिपेशन भी, कि एटलीस्ट 2 वुमेन शुड बी देयर.
रिसेंट एक्सरसाइज ऑफ जीपीएस जीआईएस मैपिंग ऑफ वर्क प्रॉपर्टीज काउंट्स मैनेजेबल यूनिट्स विच मे बी मेनी इन एवरी वर्क प्रॉपर्टी। फर्दर इन फ्रांस अ समिट फॉर डिप्लोमेसी टेक एंड डाइवर्सिटी। तो जो की एरियाज है दैट दिस आर्टिकल मेंशंस कि क्या क्या हम प्रोजेक्ट कर सकते हैं, तो ग्लोबल इशू सच एज डिजिटल टेक्नोलॉजी, जेंडर इक्वालिटी एंड इकोनॉमिक मैटर्स, तो दैट वी कैन डिस्कस अपॉन। एंड फर्दर रिन्यूइंग मल्टीलेटरलिज्म, तो वेन वी टॉक अबाउट द शिफ्ट फ्रॉम कल्चरल डिवाइड टू कल्चरल डाइवर्सिटी और बैरियर्स या फिर डिवाइड्स क्रिएट ना करना एंड म्यूचुअली फॉस्टरिंग द बेनिफिशियल एक्सचेंजेस। फर्दर वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट द मल्टीलिंग्विज्म और रिन्यूइंग मल्टीलेटरलिज्म में वी कैन डिस्कस अबाउट द चेंजिंग पॉलिटिकल स्ट्रक्चर ऑफ द वर्ल्ड एंड कैसे इसमें इम्पोर्टेंट हो जाता है द चेंजिंग ऑफ द मैंडेट एंड स्ट्रक्चर ऑफ द एग्जिस्टिंग इंटरनेशनल बॉडीज, फॉर एग्जाम्पल ऑफ द यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। तो हेयर एज इट इज मेंशन के चैलेंजेस सेम नहीं थे व्हेन द वर्ल्ड इकोनॉमी वाज नॉट द सेम साइज एंड व्हेन द डेमोग्राफिक्स हैड नथिंग टू डू विद इट, बट नाउ थिंग्स आर चेंजिंग एंड देयरफॉर बेटर रिप्रेजेंटेशन आर रिक्वायर्ड एंड चेंज इन रिप्रेजेंटेशन फॉर दैट मैटर, सो एज टू टैकल द क्लाइमेट इशू, बायोडाइवर्सिटी प्रिजर्वेशन एंड ग्लोबल हेल्थ इशूज एट्सेट्रा। फिर इसी में जब हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी की, डिजिटल टेक्नोलॉजी, तो हेयर एआई रिलेटेड एक्ट्स दैट मस्ट बी क्रिएटेड फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ क्रिएशन एंड द प्रमोशन ऑफ डाइवर्सिटी, तो बोथ आर क्रूशल हियर। So we can also say that renewed multilateralism can also be understood as building on the trust that is based on international law and it is geared towards the overarching goals of peace and security, human rights and sustainable development. As we are seeing currently, like there's in the context of Israel-Gaza war, when we talk about the threat or the vulnerability of it getting into a wider regional conflict. So we have seen that now even Iran has also launched missiles against Israel. So that is why peace, security, human rights, and sustainable development, that is important. Also, this will help to reduce even the north-south divide, for that matter. Next is regarding breast cancer awareness month, so public health case for BRCA testing. This again is regarding breast cancer, how we can generate awareness in the scheme, in the area. तो हेरिडिटी कैंसर की यहाँ बात हो रही है अगेन, हाउ इट अकर्स, अर्ली डिटेक्शन, कैसे वो हेल्प कर सकता है एंड एट रिस्क फैमिली मेंबर्स टू असेस द प्रिवेंटिव और अर्ली डिटेक्शन मेथड्स, जिससे कि लोअर रिस्क हो सकता है ऑफ ब्रेस्ट कैंसर। तो HBOC इज द हेरिडिटरी ब्रेस्ट एंड ओवेरियन कैंसर। फर्दर इसके रिगार्डिंग हम HPV वैक्सीन की भी बात करते हैं, विच इज रिलेटेड टू द सर्विकल कैंसर ह्यूमन पैपिलोमा वायरस वैक्सीन, विच इज करेंटली इन ट्रेंड एंड इज फाउंड टू बी वेरी हेल्पफुल इन द प्रिवेंशन ऑफ द ओवेरियन कैंसर एंड द रिलेटेड कैंसर विद रिगार्ड टू वुमेन। तो ये पब्लिक हेल्थ प्रायोरिटी है क्योंकि इस बिकॉज ऑफ इट्स प्रेवलेंस एंड एज वेल एज द अवेलेबिलिटी ऑफ इफेक्टिव क्लिनिकल इंटरवेंशंस। तो रिस्क ऑफ सेवन टाइप ऑफ कैंसर्स आर मेंशन्ड हियर, गैस्ट्रिक, बिलरी, प्रोस्टेट, ओवेरियन, पैनक्रियाटिक। So simply this BRCA, it is a type of a gene test, and here again this is a form of blood test where
It takes the form of testing of the genes, which are named as BRCA1 and BRCA2 genes. So these are the names of the genes. So with it can increase the risk of developing. So if the numbers of these two types of genes increases in our body, then the risk of developing breast cancer, ovarian cancer, and other types of the seven cancers which are mentioned also increases. तो चैलेंज यहाँ पे अगर हम वी कैन डिस्कस अबाउट दैट इज रिगार्डिंग अफोर्डेबिलिटी ऑफ द टेस्ट. तो विल इट बी अफोर्डेबल फॉर द मिडिल क्लास इंडिविजुअल्स? तो द सोल्यूशन मस्ट बी बोल कॉस्ट इफेक्टिव एंड अफोर्डेबल फॉर द रिगार्डिंग डेटा. ब्रेस्ट कैंसर अकाउंट फॉर 27% ऑफ ऑल कैंसर केसेस. Also, there is this pink ribbon campaign. This is also related to the Indian Cancer Society, and the Pinkathon organizes such events to raise awareness about the breast cancer. So we are focusing upon early detection, raising awareness, and providing better treatment facilities. So even in early detection initiatives, we have the mammography screening, which is also related to this. So we have this in Kerala and Tamil Nadu. So there are mobile mammography services being provided. This is a type of screening services. Then self-examination promotion. This is again a part of awareness generation. Then we have National Cancer Control Program also. Then Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. It is again regarding health insurance. And National Program for Prevention Control of Cancer, Diabetes, Cardiovascular Diseases, and Strokes. So this is especially for the women aged 30 years and above. So when it comes to affordable treatment, we can talk about the CSR initiatives. Like one is the Tata Memorial Hospital, which is there, which particularly specializes in providing low cost and subsidized treatments for the breast cancer patients. Then we have cancer care networks. So initiatives under it, like the National Cancer Grid, it is there. We aim to link the cancer centers across India to provide a standardized cancer treatment at affordable cost. And then we definitely have generic drugs in India, which is also again aiming at reducing the out-of-pocket expenditure. And in terms of research and innovation, we have the indigenous solutions on the part of Indian Council of Medical Research. So clinical trials and new treatments when it comes to making cutting-edge therapies more accessible to the patients. And like NGOs, they are also playing very important role. For example, we have Indian Cancer Society is one of the NGOs. Then we have CAN support. Then we have again UV CAN support, that is by Yuvraj Singh. Then we have telemedicine and digital tools also. So one example again, as I just stated, in Kerala and Tamil Nadu. So while we discuss about women empowerment, we can also see how the government initiatives they intervene to further enhance the role and actual authority and power of women, be it in terms of decision making. So Ghoonghat Woonghat Sab Ud Gaya in Haryana Beyond the Fray Women Power Change. So women voters they pitch for more representation in state assembly parliament. So we also have been looking at the women reservation bill for the 33% reservation in the parliament and the state assemblies. So every woman is now an educated woman. So people have become very wise. They don't reveal their preferences. We'll only know when the votes are cast. तो दिस अगेन इज रिगार्डिंग एक तो ड्रोन दीदी स्कीम कि हाउ इट हैज चेंज द रोल ऑफ वुमेन एंड द अथॉरिटी इन देयर हैंड्स. फर्दर एफिशिएंसी तो इम्प्रूव हुई है इन टर्म्स ऑफ द एग्रीकल्चर.
And unlike the past, when women's voting choices were dedicated by men, more women now vote independently in the state. तो इट इज इंडिपेंडेंट इन टर्म्स ऑफ चॉइस एंड एक्चुअल उसका जो एप्लीकेशन है कि नो वन कैन शो अथॉरिटी ओवर अ वुमन. फर्दर जब हम बात करते हैं इवन रिगार्डिंग एस्पेक्ट सच एज पति पंचायत, तो उसके रिगार्डिंग जैसे जो वुमेन सरपंच है उनका क्या रोल इंक्रीज हुआ है. एंड हरियाणा इज 50% रिजर्वेशन फॉर वुमेन इन पंचायत बॉडीज, तो जिनके साइन होंगे अगेन उन्हीं की अथॉरिटी होएगी. फर्दर सो ऑन सिम इंक्रीजिंग द सेल्फ हेल्प राइट ग्रुप्स एज वेल. लखपति दीदी स्कीम इज ऑल्सो ऑन सिमिलर लाइन. सो वी हैड अ क्वेश्चन ऑन GS1 दिस ईयर. इट मीन्स व्हिच वाज सिंपली आस्किंग व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन जेंडर इक्विटी, जेंडर इक्वालिटी एंड वुमेन एम्पावरमेंट. सो वी नीड टू नो अबाउट द बेसिक मीनिंग ऑल्सो ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट. सो वी कैन सिंपली स्टेट दैट इट इज द प्रोसेस ऑफ वुमेन गेनिंग मोर कंट्रोल, मोर फ्रीडम टू डिसाइड फॉर देयर ओन लाइव्स एंड एट द सेम टाइम गेनिंग द अबिलिटी टू इन्फ्लुएंस द सोशल चेंज. सो दिस इज अ फंडामेंटल ह्यूमन राइट इन अचीविंग मोर पीसफुल एंड प्रोग्रेसिव वर्ल्ड. Further, as countries worry over surge in exports, India must focus on boosting manufacturing, improving competitiveness. So, long discussed topic we have here regarding manufacturing. To gain development of the National Industrial Corridors Development Program की हम बात कर सकते हैं. Further, startup India startup seed funds, etc. So, these are all the initiatives that further have or support manufacturing schemes like PLI. Further, we also talk regarding the import substitution, के उसके बजाय वी प्रेफर द डोमेस्टिक प्रोडक्शन. दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द मेजर वेज जिससे कि मैन्युफैक्चरिंग इट इज बींग प्रेफर्ड नाउ. द चाइना शॉक वॉज अ पीरियड दैट सॉ मैसिव सर्ज इन द चाइनीज एक्सपोर्ट्स टू द ग्लोबल मार्केट इन द अर्ली 2000s. फिर अभी जो कंडीशन आ रही है दैट इज चाइनीज कंडीशन ऑफ ओवर कैपेसिटी और जो डंपिंग हो रही है इन द अदर कंट्रीज. सो दिस इज चाइना शॉक 2.0 अभी जो करेंटली इट इज सीन. एंड सर्ज इन एक्सपोर्ट्स दैट वुड डिस्प्लेस वर्कर्स एंड हर्ट द इंडस्ट्रियल एक्टिविटी एल्सवेयर. तो अगेन सोल्यूशन में अगेन एंटी सब्सिडी मेजर्स को इम्पोज करना जो कि इंडिया ने भी करा है एंड ऑल्सो द टैरिफ हाइक्स दैट आर डन हियर. तो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस रिगार्डिंग द डेटा कि जो इम्पोर्ट्स है फ्रॉम चाइना दे एक्सीडेड $100 बिलियन मार्क फ्रॉम इन 2022-23-24 फ्रॉम $60 बिलियन इन 2014-15. तो पॉलिसीज शुड बी गाइडेड बाय द ऑब्जेक्टिव ऑफ बूस्टिंग डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग, कंपेटिटिवनेस को इम्प्रूव करना एंड एड्रेसिंग द लॉन्ग स्टैंडिंग स्ट्रक्चरल इम्पेडिमेंट्स टू द सेक्टर्स ग्रोथ. नेक्स्ट स्वच्छ भारत मिशन. तो स्वच्छ भारत मिशन स्टार्ट इन 2014 और मेजर कीटम्स की बात करते हैं तो अगेन ओपन डेफिकेशन फ्री, देन बिल्डिंग ऑफ लैट्रीन्स, तो दीज वर द एंड फर्दर ऑफ कोर्स क्लीनलीनेस, दीज वर द मेजर पॉइंट्स दैट वर केप्ट इन माइंड हियर. अब अगेन ये सक्सेस क्यों हो पाया, बिकॉज ऑफ मेनली अगेन पॉलिटिकल लीडरशिप जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. फर्दर अ पॉजिटिव गोल दैट इज इन फ्रंट ऑफ एक पूरा वर्क प्लान फ्रेमवर्क दैट इज एग्जिस्टिंग एंड ऑल्सो पीपल्स पार्टिसिपेशन दैट इज द मोस्ट क्रूशल एस्पेक्ट जो यहाँ पर इस आर्टिकल में भी हाईलाइट करा गया है. एंड अगर हम बात करते हैं स्वच्छ भारत मिशन की तो कैसे जो ओपन डिफिकेशन फ्री प्रैक्टिस है कैसे वो हेल्प कैसे उसने हेल्प करा है, तो इट इज रिड्यूस्ड एंड अगेन रिड्यूसिंग द आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर्स
And latrines have been built, nearly 50 to 60,000 latrines they were built during this mission. इससे क्या हुआ, जो हेल्थ है ऑफ इंडिविजुअल्स, बी इट मटर्नल और इवन द चाइल्ड मोर्टैलिटी, दीज रेट्स दे वेंट वेरी डाउन. एंड ऑल्सो जो डायरिया रिलेटेड वल्नरेबिलिटीज एंड डिजीजेज जो क्रिएट होती हैं, दे ऑल्सो वर डिमिनिश. जैसे टाइफॉइड, कॉलरा, ऑल दीज डिजीजेज, देयर नंबर्स दे वेंट डाउन ड्यू टू क्लिनलीनेस. एंड ऑफ कोर्स जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है इन अमंग द इंडिविजुअल्स, दैट ऑल्सो सिग्निफिकेंटली इंक्रीज ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ रिकरेंट डायरिया एक्सेट्रा. तो जो स्टंटिंग और वेस्टिंग की प्रॉब्लम्स है, इवन दे वरंट एग्जिस्टिंग. तो दीज आर द मेजर बेनिफिट्स और द पॉजिटिव्स ऑफ द स्वच्छ भारत मिशन. अगर हम वे फॉरवर्ड में देखते हैं कि कैसे जो सिटीजन्स ओनरशिप है, हाउ कैन दैट हेल्प इन दिस, तो एक एग्जाम्पल की बात करते हैं. अंडर द SBM, तो पुडुचेरी में द कराईकल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन टैप इनटू द ट्रेडिशनल आर्ट ऑफ मेकिंग कोलम्स टू ट्रांसफॉर्म द गार्बेज वल्नरेबल पॉइंट्स. तो करंटली वी हैव ऑल्सो बिन डिस्कसिंग रिगार्डिंग द रिफ्यूज वेस्ट फ्यूअल, जब हम सीमेंट की बात करते हैं, एंड इवन द बिल्डिंग ऑफ हाईवेज में कैसे वी वर यूजिंग द बायो रेमेडिएशन वेस्ट एक्सेट्रा सो एज टू प्रोड्यूस हाईवेज. तो सिमिलर लाइन्स पर ही जब हम बात करते हैं ई वेस्ट पार्क्स की भी, दीज आर ऑल दी एग्जाम्पल्स हाउ वी कैन कन्वर्ट वेस्ट टू एनर्जी का जो, या वेस्ट टू वेल्थ का जो प्रोसेस है. फर्दर कलेक्टिव एक्शन अप्रोच वॉज ऑल्सो सक्सेसफुल डेमोन्स्ट्रेटेड इन द लाइट हाउस इनिशिएटिव. तो ये एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रोग्राम है जो सपोर्ट कर रहा है स्वच्छ भारत मिशन. फर्दर So it अगेन, is that the main focus of the Swachh Bharat mission was behavioral change. Now the next challenge is how to ensure that this behavioral change is sustained over a longer time period. So in that case, it is stating that one of the solutions to this can be that working as a collective action approach that shifts onus and the responsibility of keeping the villages and mohallas clean from the government to the citizens. So if that behavioral change was visible, so if it becomes a collective responsibility and the onus, then we can ensure that it is sustained over a longer time period and it becomes a part of a way of life. फर्दर इसमें मेंटेनेंस की भी बात हो रही है. जैसे इंडिविजुअल लेवल व्हेन वी टॉक अबाउट द वेस्ट कलेक्शन फी टू बी चार्ज फ्रॉम ईच हाउस होल्ड, वेस्ट सेग्रीगेशन एट द हाउस होल्ड लेवल, वेरी कॉमन थिंग दैट वी हैव बीन डिस्कसिंग. बट अगेन इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो, एंड वेस्ट टू वेल्थ इनिशिएटिव जो कि SHGs एंड NGOs एक्सेट्रा दे कैन टेक देम अप, और मेंटेनेंस ऑफ द कम्युनिटी एसेट्स लाइक पब्लिक टॉयलेट्स ताकि उनका यूज हो पाए. तो कम्युनिटी कलेक्टिव एक्शन इज रिक्वायर्ड फॉर अगेन द सस्टेन्ड बिहेवियरल चेंज. या हम बात करते हैं सस्टेन्ड इनिशिएटिव्स की. तो हाउ द लड्डू क्रम्बल्स, तो दिस आर्टिकल इज मेनली रिगार्डिंग द कॉन्ट्रोवर्सी दैट वॉज दैट हैपन्ड इन द स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश इन द तिरुमाला वेंकटेश्वरा टेम्पल. तो हेयर द एलिगेशन वर रिगार्डिंग द प्रेजेंस ऑफ एनिमल फैट इन द लड्डूज. तो इस आर्टिकल में मेजरली द इम्पोर्टेंट पार्ट इज रिगार्डिंग द टू टाइप्स ऑफ हिंदूज दैट दे आर डिस्कसिंग अबाउट. तो फर्स्ट इज द हिंदू कंजर्वेटिव्स एंड सेकेंड इज द हिंदू नेशनलिस्ट. तो इट मेनली सजेस्ट कि द हिंदू कंजर्वेटिव्स दे आर मेजरली कंसर्न अबाउट मेंटेनिंग एंड प्रिजर्विंग द हिंदू प्रैक्टिसेस एंड ट्रेडिशंस. तो जो ये बिलीव करते हैं कि दे आर बेनिफिशियल, या इन्होंने एक मीनिंग दिया टू अ पर्टिकुलर वे ऑफ रिलीजियस लाइफ, ऐसे जो हिंदू कंजर्वेटिव्स हैं दे आर फाउंड इन द सदर्न इंडिया मेजरली. एंड जो हिंदू नेशनलिस्ट है दे आर नॉट नेसेसरली एंग्जियस अबाउट प्रिजर्विंग द ट्रेडिशन, रादर दे फोकस ऑन द साइकोलॉजिकल ट्रेड और परहैप्स द एक्चुअल कॉमन गोल या जो कॉमन बेनिफिट है
of the communities and the individuals. So that is a major difference between these two. And जो हिंदू नेशनलिस्ट है, दे आर मेजरली प्रेजेंट इन द नॉर्दर्न एंड द वेस्टर्न इंडिया. तो डिफरेंट व्यू पॉइंट है टू लुक एट द लाइफ. तो नेशनलिस्ट आर लाइकली टू बी मोर अडेप्ट इन फ्रेमिंग दिस इशू एज अ थ्रेट टू द ट्रेडिशनल ऑर्डर एंड देयर बाय रीप द बेनिफिट्स ऑफ दिस मोबिलाइजेशन. तो फर्दर अगेन, हाउ रिलीजन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ इंडिविजुअल्स इन देयर लाइव्स एंड पॉलिटिक्स एक्सेट्रा, हाउ ऑल दीज एरियाज दे आर इंटर रिलेटेड, दिस वी कैन डिस्कस अबाउट. तो सिमिलरली इंडियन टेम्पल्स के रिगार्डिंग इफ वी डिस्कस अबाउट कि हाउ आर दे रन, तो एमिड द कॉन्ट्रोवर्सी ओवर द लड्डू प्रसादम इन तिरुपति, हिंदू ऑर्गेनाइजेशंस हैव रिव्यूड द डिमांड टू फ्री टेम्पल्स फ्रॉम गवर्नमेंट कंट्रोल. तो हिस्ट्री और बैकग्राउंड क्या है, तो रिलीजियस प्लेसेस कैसे रन करती हैं इंडिया में, तो अगेन स्टेट यूज अ पार्ट ऑफ इनकम फ्रॉम ऑफरिंग्स एंड डोनेशंस एट लार्ज टेम्पल्स फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन. अब कई सारे स्टेट्स ने लॉज भी इनैक्ट करे हैं दैट गिव द गवर्नमेंट द पावर टू एडमिनिस्टर द टेम्पल्स, देयर इनकम्स एंड देयर एक्सपेंडिचर्स. जैसे अगर हम बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर में, तो श्री माता वैष्णो देवी श्राइन एक्ट 1988 टू मैनेज स्पेसिफिकली द श्राइन. तो 30 लाख प्लेसेस ऑफ वर्शिप है इन इंडिया. तो वेरियस डिपार्टमेंट्स आर क्रिएटेड. और अगर हम बात करते हैं आर्टिकल 25 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तो इसके थ्रू जो स्टेट्स हैं दे ड्राइव देयर पावर टू इनैक्ट सच लेजिस्लेशंस. फर्दर वी ऑल्सो टॉक अबाउट द रिलीजियस एंडोमेंट्स एंड इंस्टीट्यूशंस दैट आर इन द लिस्ट 3 ऑफ द 7th schedule. तो बोथ सेंटर एंड स्टेट कैन लेजिस्लेट ओवर देम. तो यार अगर हिस्ट्री से बात करते हैं कि हिंदू टेम्पल्स कैसे आते हैं, तो अगेन मॉडर्न पीरियड से देर आर हिस्टोरिकल एविडेंस ऑफ कंस्ट्रक्शन. फॉर द मिडिवियल पीरियड में भी, व्हेन वी टॉक अबाउट द कॉलोनियल रूल, तो सिविल प्रोसीजर कोड एंड ऑफिशियल ट्रस्टीज एक्ट टू टेम्पल्स एंड द चैरिटेबल एंड रिलीजियस ट्रस्ट एक्ट 1920. दीज आर द इम्पोर्टेंट एक्ट्स हियर. फर्दर जब हम डिमांड करते हैं और फ्रीइंग द टेम्पल्स फ्रॉम गवर्नमेंट कंट्रोल, तो उसमें केसेस की बात करते हैं तो वी हैव द शिरूर मठ केस. तो इट सेज कि जो लॉ है दैट टेक्स अवे द राइट टू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द रिलीजियस डिनोमिनेशन एंड वेस्ट इन द इन अनदर अथॉरिटी. तो ये जो राइट गारंटी हो रहा है अंडर आर्टिकल 26 उसको वायलेशन करेगा ये. फर्दर व्हेन वी टॉक अबाउट द हेल्थ सेक्टर के व्हाई इज इट सो इम्पोर्टेंट, एंड अगेन जो कोविड पैंडमिक था दैट डिसऑर्गेनाइज द सोसाइटी एंड उसने डिस्टेबिलिटी क्रिएट करी थी इन द सोसाइटी लीडिंग टू मेजर लॉसेस बी इट विद रिगार्ड टू लाइफ और इवन इकोनॉमिक लॉसेस. तो उसके रिगार्डिंग ये जो प्रिपेरेडनेस लेवल है, वी रियलाइज के उसमें कितने ज्यादा लूप होल्स थे एंड वो स्ट्रक्चर कितना वीक था. तो उसको स्ट्रेंथन करने के लिए द पैंडेमिक प्रिपेयरनेस एंड इमरजेंसी रिस्पॉन्स फ्रेमवर्क हैज कॉल्ड फॉर ए न्यू पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी मैनेजमेंट एक्ट, जिसको हम बोलते हैं फेमा. तो प्रोविजंस ऑफ द एपिडेमिक डिजीजेस एक्ट एंड NDMA वर इन्वोक. लेकिन अगेन वर दे एक्चुअली सक्सेसफुल, जब हम बात करते हैं NDMA और एपिडेमिक डिजीज एक्ट की,
क्या उनकी प्रोविजंस और जो उनकी प्रिपेयर्डनेस लेवल थी, वर दे एक्चुअली एबल टू मिटिगेट द इम्पैक्ट्स ऑफ द COVID-19, स्पेशली जब हम बात करते हैं रिगार्डिंग वैक्सीन एंड द हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, जहां पे देयर वर मेजर स्कार्सिटी। तो लॉ कैन एम्पावर सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट्स टू इफेक्टिवली रिस्पॉन्स टू द पैंडमिक्स एंड ऑल्सो अदर फॉर्म्स ऑफ नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस, डिजास्टर्स और बायो टेररिज्म। तो ऑल दीज की टर्म्स कैन बी इम्पोर्टेंट, एनडीएमए, एपिडेमिक डिजीजेज एक्ट एंड फेमा। तो स्ट्रेंथनिंग द सर्विलेंस एंड बेटर नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी विद रिगार्ड टू रिसर्च एंड इनोवेशन की जब हम बात करते हैं, डायग्नोस्टिक्स, थेरेप्यूटिक्स, वैक्सीन फॉर सच प्रायोरिटी पैथोजेंस। तो अ नेटवर्क ऑफ सेंटर्स ऑफ एक्सेलेंस और इंडिपेंडेंट ड्रग रेगुलेटर, CDSCO की बात हो रही है, विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेगुलेटिंग द इम्पोर्ट, सेल, मैन्युफैक्चर एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ड्रग्स ड्रग्स। तो इट नीड्स टू बी इंडिपेंडेंट एंड स्पेशल पावर्स आर नीडेड हियर, जो करेंटली इज अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। And it is also stated that we should also set up one emergency vaccine bank. So it would source vaccines from within and outside the country as well. तो नियर बाय रिवर कॉन्ट्रीब्यूट टू द राइज ऑफ माउंट एवरेस्ट, सेज न्यू स्टडी। तो करंटली कितनी हाइट है माउंट एवरेस्ट की? 8,849 मीटर्स टॉल एंड हैज ग्रोन इन द पास्ट 89,000 ईयर्स अबाउट 15 to 50 meter higher, क्योंकि nearby river is eroding rock and soil at its base, which is helping push it upwards. तो अरुण रिवर बेसिन, तो इट स्प्रेड्स ओवर नेपाल एंड टिबेट एंड इज 75 किलोमीटर अवे फ्रॉम द एवरेस्ट। तो टर्म क्या है यहाँ पे? आइसोस्टैटिक रीबाउंड। तो इसमें क्या होता है, इट इन्वॉल्व्स द राइज ऑफ लैंड मासेस ऑन द अर्थ क्रस्ट, जब जो व्हेन द वेट ऑफ द सरफेस इट डिमिनिशेस। तो जो क्रस्ट है इट एसेंशियली फ्लोट्स अटॉप अ मेंटल लेयर ऑफ हॉट सेमी लिक्विड रॉक। एंड फर्दर जो क्रिएशन ऑफ माउंटेन्स की हम बात करते हैं, तो दैट इज कॉज ड्यू टू द कन्वर्जेंस ऑफ द प्लेट्स। So the two plates are Indo-Australian plate and the Eurasian plate. So that is why we see Himalayas are called as the fold mountains. Further again, this is also regarding Swachh Bharat aims and status on the key targets. So targets, open defecation free, ODF. So city wa or ward will be declared ODF. Further, Anganwadi toilets, cluster toilets ki development mein, and that school and Anganwadi toilets, they have waste management system, जैसे organic, inorganic waste. जैसे हम कंपोस्टिंग की भी बात करते हैं, तो ऑल दीज मेथड्स दे कैन बी यूज्ड हियर। दीज आर ऑल द अचीवमेंट्स हियर। तो बेटर पोजीशन है विद रिगार्ड टू द अर्बन एरियाज, रूरल में स्टिल मोर स्कोप इज एग्जिस्टिंग करेंटली। तो 66 लाख इंडिविजुअल टॉयलेट्स वर कंस्ट्रक्टेड।
So we often talk about malnutrition. So here one again very precise phrase that is mentioned is protein energy malnutrition. So WHO has estimated around 3 lakh deaths due to diarrhea and protein energy malnutrition, which would be averted due to the Swachh Bharat Mission Grameen from 2014 to 2019. Next is regarding Middle East. So Netanyahu's effort to build new order in Middle East is unlikely to succeed even when its old one is breaking down. So Netanyahu is offering no consensus at all on Palestine. So creation of new regime is required here, and further the role of the international organizations that is very crucial here in the in this regard. So centralization of power, crony capital have created gap between citizens and development. So Viksit Bharat should respond to people's needs better. So basic material questions. So let us assume this is not about the GDP, but also about the provision of the basic amenities and decent jobs for individuals. So when we talk about the concepts like inclusive growth and actually the livability and the quality of life that the individuals require, be it regard the सेफ्टी ऑन रोड्स, कस्टमर्स ग्राउंड वाटर, जब हम बात करते हैं विद रिगार्ड टू द ड्रेनेज सिस्टम स्पेसिफिकली दिल्ली के रिलेटेड, द एयर पोल्यूशन, दीज आर ऑल द एरियाज दैट वी कैन वर्क अपॉन एंड स्पेसिफिक पॉलिसीज आर रिक्वायर्ड सो एज टू इन्हांस द क्वालिटी. तो सेंट्रल ब्यूरोक्रेसी एंड अ साइंटिस्ट एंड प्रोफेसर्स सबका कंट्रीब्यूशन चाहिए. एंड ऑल्सो इन द लास्ट टू डेकेड्स हैव शोन दैट एक्सेसिव सेंट्रलाइजेशन एंड ओल्ड अरेंजमेंट्स आर एट द रूट ऑफ मेनी प्रॉब्लम्स. तो फर्दर डिसेंट्रलाइजेशन, फेडरलिज्म, गवर्नेंस की जब हम बात करते हैं, ऑल दीज दे कैन बी लुक्ड अपॉन हियर. तो ओवरऑल इन द पॉलिटिकल स्ट्रक्चर दैट इज व्हाट दिस आर्टिकल इज सजेस्टिंग.